आज पिंजरे की साफ़ सफाई करते हुए ये लीची फीमेल पैरट बाहर आ गई। तो फर्स्ट इसके साथ इंटरेक्शन हुई बाहर निकलने के बाद। पहले फटी पड़ी थी, लेकिन किसी तरह फिर हमने पकड़ के इसको अंदर डाल दिया। अब हमें पता चल गया कि ये ना उड़ती है ज़्यादा ना काटती है, तो हमने घर में ही खुला छोड़ दिया। अब इसका स्वागत हो गया एक पिंजरे के बाहर। अभी हम वेट कर रहे हैं मेल पैरट का। धीरे धीरे दोनों बाहर आएंगे और इस रूम में हमेशा घूमते रहेंगे। अभी फाइनली आज़ाद हो गए। मुझे लगा नहीं था इतनी जल्दी होगा, मैंने सोचा था 1-2 हफ्ते तक रखूँगा, बट देखो कितने प्यारे लग रहे हैं।